इंस्टेंट स्पंजी डोसा और पनीर की सब्ज़ी, शिमला मिर्च की सब्ज़ी बिना लहसुन प्याज के बनाने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ये वीडियो ज़रूर देखें। इतनी टेस्टी सब्ज़ी, वो भी बिना लहसुन प्याज के, और एकदम स्पंजी इंस्टेंट डोसा बनाने के लिए चलिए तैयारी करते हैं। हाय, मेरा नाम है निशा। आज हम बनाएंगे स्पंजी डोसा। हम 50 ग्राम पोहे को अच्छे से धोकर पानी में भिगो देंगे। और ये हमने सूजी ली है, सूजी को ये भी 50 ग्राम है। सूजी में हम थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी चीनी और 2 चम्मच दही के डालकर, दही आवश्यकता अनुसार ही डालें, अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। इसे ग्राइंड करने के बाद हम एक बर्तन में निकाल लेंगे और पानी से इसे थोड़ा पतला कर थोड़ी देर के लिए ढक के रख देंगे। 10 मिनट रेस्ट के लिए रखेंगे। 10 मिनट के बाद हम इसमें थोड़ा सा इनो डालकर और पानी डालकर इसे अच्छे से मिला लेंगे। ये 10-15 मिनट में ही बनकर तैयार हो जाता है। इसके लिए ज़्यादा नहीं आपको टाइम लगता, ना ही आपको चावल भिगोने, ना ही वेस्ट टाइम का इंतज़ार करना। अब इसे देखिए, थोड़ा थोड़ा करके आप नॉन स्टिक पैन पर फैलाएं। आप चाहें तो सिंपल तवे पर भी बना सकते हैं। 1 चम्मच ऑयल लिया है मैंने। अब इसे बिल्कुल सीम आंच पर ही पकने दें। और जब इसकी साइडों से ये थोड़ा ब्राउन हो जाए तो इसे थोड़ा सा पलट कर दूसरी तरफ से भी सेक लें। हमें पूरी तरह नहीं सेकना, दूसरी तरफ से बिल्कुल हल्का सा ही सेकना है ताकि इसका कच्चापन दूर हो जाए। देखिए कितना स्पंजी डोसा बनकर हमारा तैयार हुआ है और सिर्फ 10 मिनट ही हमें वेट करना पड़ा है। इसे बनाएंगे और खाइए और इन्जॉय कीजिए। बहुत ही अच्छे बनकर तैयार होते हैं। ऐसे ही मैं आपको दूसरा बनाकर दिखाती हूँ। देखिए, फिर से आपको 1 चम्मच तेल लगाना है और ऐसे धीरे धीरे चम्मच से आप फैलाएं। आप चाहें छोटा बड़ा जिस आकार में बनाना चाहें वैसे बना सकते हैं। गैस को आपने लो ही रखना है क्योंकि धीरे धीरे सीखेगा तो ये ऊपर तक सीखेगा। अब ये देखिए, ये तैयार हो गए हैं। अब हम चलते हैं जल्दी जल्दी पनीर और शिमला मिर्च की सब्ज़ी भी तैयार कर लेते हैं। इसके लिए पहले हमें 1 चम्मच ऑयल लेना है। मैं ऑलिव ऑयल ले रही हूँ, आप कोई भी ले सकते हैं। और 250 ग्राम पनीर को टुकड़ों में काट लें। ये घर का बना हुआ पनीर है। इसकी रेसिपी मैं पहले दे चुकी हूँ, आप चाहें तो मेरे चैनल पर जाकर देखिए। अब इसे हमें सौते करना है, बिल्कुल लाइट गैस पर ही इसे भूनें। और देखिए, जब ये अच्छी तरह से भून जाए तो इसको निकाल लेंगे हम। और फिर इसमें 1 चम्मच ऑयल का ऐड करके हम उसमें जीरा और हींग डालेंगे। ज़्यादा तेल की भी ज़रूरत नहीं होती, ये बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है। अब इसमें हम शिमला मिर्च को डालेंगे। ये भी 250 ग्राम ही ली है मैंने, कई कलर की ली है। आप चाहें तो 1 कलर की भी ले सकते हैं। इसे थोड़ा सा भूनना है, ज़्यादा नहीं भूनना है। शिमला मिर्च को ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं होती। 2 मिनट भूनें और फिर इसमें टमाटर, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट डाल दें। जिसे डालकर तो इसमें थोड़े से मसाले डालेंगे हम, हल्दी, रेड चिल्ली पाउडर, ब्लैक पेपर पाउडर और नमक। ये है दालचीनी। इससे जिनको पनीर खाने से जलन होती है वो नहीं होगी। आप दालचीनी ज़रूर डालें, ये कोलेस्ट्रॉल से के लिए भी बहुत अच्छी होती है। अब इसे हमें ढककर 2 मिनट के लिए कुक करना है। 2 मिनट के बाद देखिए थोड़ा सा भूनकर तैयार हो गई है। अब हम इसमें 1 कटोरी पानी की डालेंगे और जो पनीर हमने भून कर रखा था वो पनीर भी इसमें ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। बहुत अच्छे से मिक्स करें। और अब इसमें हम डालेंगे पनीर मसाला। ये मैंने घर पर ही बनाया हुआ पनीर मसाला है। अब इसे ऐड करके हम इसे 2 मिनट के लिए फिर कुक करेंगे। ज़्यादा हमें कुक करने की ज़रूरत नहीं, ये फुल फ्लेम पे 2 मिनट कुक करें। अब हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार है। देखिए, खाइए, एंजॉय कीजिए। ये देखिए कितना सॉफ्ट बना है ये डोसा, और ये सब्ज़ी कितनी टेस्टी बनी है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक ज़रूर करें और औरों को भी शेयर करें।